एरोप्लेस प्लस। इसमें 10 तरह की जड़ी बूटियाँ हैं और इस अकेले प्रोडक्ट को बनाने में कंपनी को 2 साल का समय लगा है। इस प्रोडक्ट का खासियत ये बताना चाहूँगी कि हम लोगों ने बहुत लोगों को ऐसे देखा था जिन लोग बिस्तर से उठ नहीं पा रहे थे और उनको मतलब दवाइयाँ काम करना बंद कर चुकी थी। ऐसे लोगों को हमने ये प्रोडक्ट दिया है और इसमें उनको इतना मेडिकल रिजल्ट मिला है कि वो लोग अब अपना दिनचर्या का काम कर सक रहे हैं। ये क्या करता है हमारे शरीर में, हमारा शरीर 3 चीज़ों से मिलकर बना है, वात, पित्त और कफ से, है ना। कफ बढ़ जाता है तो भी प्रॉब्लम है, वात बढ़ जाता है तो भी प्रॉब्लम है और पित्त का भी प्रॉब्लम है ना। अगर ये प्रोडक्ट हम लोग यूज़ करते हैं तो हमारा शरीर में ये तीनों को एक्टिव भी रखता है और उनको बढ़ने या घटने मतलब हमारे शरीर के हिसाब से उसको बनाए रखता है। और क्या है ये